लॉन्ग 243 किलोमीटर है यहाँ से। वहाँ से कम है वही रास्ता जा रहे हैं वहाँ पे बोर्ड लगा हुआ है। ना, गुवाहाटी से 100 कुछ। तो पटना से समस्तीपुर इतना कुछ लगभग पटना से समस्तीपुर इतना 90 किलोमीटर है ना। हाँ हाँ परत दर परत चट्टान खसकर चल रहा है लगता है। यही पहाड़ से पानी गिर रहा है। सो रहे हैं प्रेम से मोदी साहब। हाँ कल का ही रिटर्निंग है कि परसों का? परसों का कल का परसों शाम का। परसों सुबह का कल तो टाइम मिलेगा नहीं। नहीं कल नहीं। आज ही मिलेगा टाइम आपको, लेकिन बारिश तो हो रहा है। क्या करने के लिए? हाँ नहीं जाएंगे आज नहीं, कल मिलेगा तो मिलेगा ना तो कल फर्स्ट नंबर में ही है। हाँ हाँ तब भी इतना दूर है। स्पेशल इसके लिए स्पेशल आने में ठीक रहता है। स्पेशल मौका मिलेगा। ये आए हैं तो 1-2 घंटा के लिए जाएंगे। पूरे से दर्शन कीजिए। नई लाइन में लगे, लाइन में लगने में 2-3 घंटा लग जाता है। हाँ अभी 5 दिन भी लगता है। 1 घंटा 10 घंटा बता लेकिन है व्यवस्था साइड से। पहाड़ को नीचे कैसे काटा जाता है? नहीं, नीचे से माटी काटने की वजह से ना ऊपर से खुद ब खुद वो गिर जाता है। हाँ अब आया बारिश मज़े वाला।
से कहाँ से मारे थे, अपना से ना मारे थे, अपनी गाड़ी से आ रहा है ना।